अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। ये माशाल्लाह 5 पट्टे खड़े हैं। फोर से अगर किसी भाई को चाहिए रब्ता करेगा, जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह 5 के 5 मिल जाएंगे। और प्योर माशाल्लाह खूबसूरत है। ये देखें गुलाबी हैं बिल्कुल। ये मिलेंगे आपको 17-17 हज़ार में 5 माशाल्लाह खूबसूरत है। और भी मैं आपको इंशाल्लाह आप दिखाता हूँ। और ये ब्लैक पट्टे खड़ी हुए हैं यहाँ पे 2 4 6 पट्टे यहाँ पे खड़ी हुए माशाल्लाह। ये भी फोर से अगर किसी भाई को चाहिए रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। ये भी 16-16 हज़ार में मिल जाएंगे आपको। और यहाँ पे खड़ी हुई है माशाल्लाह 7 पट्टे। ये भी है ब्लैक में। ये भी किसी भाई को चाहिए रब्ता करेगा, ये भी 17-17 में मिल जाएंगे। खूबसूरत पट्टे हैं माशाल्लाह सारी, एक से बढ़कर एक। और यहाँ पे माशाल्लाह एक ब्लैक बकरी खड़ी हुई है, 2 बच्चे माशाल्लाह इसके नीचे। ये भी किसी भाई को चाहिए, ये भी मिल जाएगी। दूध माशाल्लाह इसका भी अच्छा है। ये देखें दूध बहुत अच्छी बकरी है इसके। और 2 बच्चे भी हैं। ये 35 हज़ार की है, 2 बच्चे माशाल्लाह। और ये माशाल्लाह देखिए बकरी, ये पहले सूबे में 30 हज़ार की है। जिस पे को चाहिए ये भी इंशाल्लाह मिल जाएगी। और यहाँ पे बकरियाँ खड़ी हुई हैं 2, ये देखिए माशाल्लाह 2 ये खड़ी हैं, 2 वो हैं। ये भी 4 की 4 फोर सेल है, 18-18 हज़ार में मिल जाएंगे। 4 की 4 माशाल्लाह खूबसूरत है। और 4 माशाल्लाह यहाँ पे खड़ी हुई हैं। ये भी किसी भाई को चाहिए 26-26 हज़ार में 4 की 4 मिल जाएंगे। खूबसूरत है माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक बकरी। ये देखें। और ये माशाल्लाह खड़ी हुई है, ये भी खूबसूरत है माशाल्लाह। 35 हज़ार की मिलेगी, 35 हज़ार की मिलेगी। खूबसूरत बकरी है माशाल्लाह। और माशाल्लाह ये 2 बच्चों वाली बकरी खड़ी हुई है। ये भी किसी भाई को चाहिए रब्ता करेगा। ये 60 हज़ार की है माशाल्लाह। 2 बच्चे हैं इसके नीचे, खूबसूरत बकरी है। ये माशाल्लाह खड़ी हुई हैं 2 4 6 7 पट्टे खड़ी हुई हैं माशाल्लाह। जिस पे को चाहिए, ये भी कुछ क्रॉस हो गए हैं, कुछ होने वाली हैं 7 के 7 माशाल्लाह। 6 7 हैं, 6 है माशाल्लाह। 6 की 6 खूबसूरत है। अगाड़ यार ये माशाल्लाह 27-27 हज़ार की हैं, 6 की 6 माशाल्लाह। जिस पे को चाहिए रब्ता करेगा ये 6 की 6 इंशाल्लाह मिल जाएंगे। खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें लंबाई वेट माशाल्लाह की।